हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इन्फिनिक्स फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आ जाएंगे तो अब यहाँ पर फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर देखिए आ चुका है। इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर लेना है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है, अगर कोई परमिशन अलाउ नहीं रहेगी तो उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर देखिए नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो इन पर क्लिक करना है। और अब ऊपर देखिए यहाँ अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और बैक आना है तो परमिशन अलाउ हो जाएगा। इस तरह से चेक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना। और जैसे ही इतना कर लेंगे फिर आना है बैक और इसी सेटिंग्स में ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का, तो इस पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो इतना करने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर। और अब जैसे ही इतना कर लेंगे फिर आप फ़ोन लगाएंगे तो आवाज़ जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।